Pause button. नमस्कार Tap to दोस्तों, activate. आप सब कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे अपनी जिंदगी में। तो आज आपको पता चल गया होगा टाइटल देख के। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिएगा। और टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप आपके लिए अवेलेबल है। आप अबाउट पेज से जुड़ सकते हैं या फिर हम डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देंगे, आप वहां से भी ज्वाइन हो सकते हैं। तो आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। ऑडियो लैब के एक फीचर के बारे में बताने वाले हैं आपको। तो आपको ऑडियो लैब प्ले स्टोर में मिल जाएगा, आप सर्च कर लीजिएगा। तो आज चलिए ऑडियो लैब को हम ओपन करते हैं। Overview. Overview. Recorder unlocked. 1 point. Audio lab unlocked. Upgrade to pro version. Get all audio. Get fifth later. 5 button. Upgrade. Back. बैक कर Audio देंगे lab. हम। Play games. Tap web view. Rapido. Comms group. Merge audio. Row 2. Tag editor. Column 2. Convert select. Record audio. Column. Split audio. Reverse audio. Voice changer. Row 5. Split audio. Record audio. Row 3. Column. Split audio. Convert. Tag editor. Merge audio. Mix audio. Split audio. Reverse. Voice change. Add as effect. Voice changer. Column 1. Showing items 5 to 10 of आज 48. हम इस Tap to वीडियो में activate. Tap जानेंगे to hold the long press. वॉइस चेंजर फीचर के बारे में। तो इस पे क्लिक करते Audio हैं। lab. Mute add. Kibble direction. 4. Kibble. Mute add. Kibble direction. 4000. Install. 3. Edit on. 34. Close add. Audio lab. Navigate up. Button. तो यहाँ पर Tap to activate. आपको जिस भी ऑडियो में इफेक्ट लगाना है तो वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो हम भी एक ऑडियो सिलेक्ट कर लेते हैं। Album art. Audio options. Button. Album art. Cushion underscore or under. Audio. Audio options. Album art. September 3rd. 3. Audio lab. Audio. Album art. September 3rd. 3rd. Audio. Album art. Roman. Audio lab. Audio. Album art. September 3rd. Voice changer. Navigate up. Button. 99%. 99/100. Voice changer. Navigate. Volume. Button. September 3rd. Play. Button. तो प्ले करके देखते हैं कौन सा ऑडियो है। Play button. 00090. Volume button. 0015. 00. Chipmunk. Back. Audio lab. Album art. September 3rd. Voice changer. Navigate up. Button. Out of list. Audio list. Volume set 99. Progress bar. 99. Tap to activate. Voice changer. Navigate up. Button. Volume. September 3rd. Play. Button. Media volume controls. Volume controls hidden. तो वीडियो ऑडियो प्लेयर हो गया, सॉरी। Media volume controls shown. Swipe up to dismiss. तो फ्रेंड्स हम देखेंगे आपको धीरे धीरे स्वाइप करना है राइट की तरफ। तो पहले हम होम के ऊपर देखते हैं कुछ। Spinning. Tap to तो activate. यह Tap to hold the long एक press. इफेक्ट का प्रकार है। Slow. Fast. इससे आपका Tap to ऑडियो activate. Tap फास्ट and hold the long हो press. जाएगा, Volume मतलब controls फास्ट hidden. जो भी उसमें वॉइस है वो फास्ट हो जाएगी। Slow. Scary. Echo. तो Tap to ये activate. Tap and hold the long एक press. जो है, जैसे आप अगर गाना आप सिंगिंग करते हो तो आप ऑडियो रिकॉर्ड करके यहाँ पर ये इफेक्ट लगा सकते हैं। मैं लगाऊंगा। इफेक्ट लगाने के लिए आपको कुछ नहीं, एक बार टच करना होता है। आप इस वीडियो को देख रहे हो, जैसे मैंने एक बार टच किया, Media volume controls shown. Swipe up to dismiss. एक बार टच करते ही इफेक्ट लग गया। अगर आप इसे हटाना चाहते हो तो आप एक बार फिर टच कर देंगे तो ये इफेक्ट हट जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे इफेक्ट हैं, आगे देखते हैं। Baby. ये Tap to activate. बेबी का Tap and hold इफेक्ट the है, long press. मतलब चिल्ड्रन का। Volume controls hidden. नमस्कार दोस्तों,
आप इस वीडियो को देख रहे हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को और देख सब्सक्राइब सकते हैं जरूर करें। इफेक्ट Surround. सराउंड में मतलब ये Male. चारों Media आवाज volume आएगी। control. Female. Dark glitter. Dark. B. Helium. Hexafluoride. Robot. इसमें रोबोट का भी इफेक्ट आप लगा सकते हो, Cathedral. Alien. एलियन का भी लगा सकते हो। Underwater. ये Tap to अंडर activate. वाटर Tap and hold to long मतलब press. Volume controls hidden. वाटर के नीचे जैसे आवाज आती है ना वैसे। Battery low. तो इस समय इस पिक्चर में कई सारे इफेक्ट आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे कि मेल फीमेल कई सारे। Battery low. Shrinking. ये देखिए बैटरी लो का भी है। Zombie. Grand Canyon. Zombie. मैं ये वाला Tap to लगा के activate. दिखाता हूँ Tap and आपको। hold to long press. आप इस वीडियो को देख रहे हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें Grand और Canyon. चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Base boost. 0. Home. Button. Back. Button. Audio lab. Voice changer. Navigate up. Button. 99. Voice changer. Spinning. Window voice. Slow. और देखते हैं यहाँ पे Helium. Alien. Dragon. Bullhorn. Tap. Fan. Tap to act. Cave. Dragon. मैं ड्रैगन का इसमें इफेक्ट लगाता हूँ, आप सुनिएगा फ्रेंड्स। Media volume controls home. Swipe up to dismiss. वो जब एक टच करूंगा तो वही हट जाएगा। देख रहे हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। Mid boost. Zombie. Shrinking. Zombie. ज़ॉम्बी का Tap लगाता to हूँ। activate. Tap and hold. तो ऐसे आप लगा सकते हो फ्रेंड्स। देख रहे हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें और Voice changer. चैनल को Voice changer. सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। आपको मतलब Tap जिस to भी activate. Navigate up. Button. इफेक्ट को लगाना है उसे आप उसका आपको क्या करना है, एक बार टच करना है, उसके बाद Save. Button. Tap to activate. नेविगेटर के पास सेव बटन है, इस पे क्लिक कर देना है। तो वह ऑडियो आपके फाइल मैनेजर में जाकर सेव हो जाएगा। तो मैं बोलूँगा आपको किसी और वीडियो में। और फ्रेंड्स आप कमेंट बहुत कम करते हो, तो आप कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। और अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आए तो आप कमेंट बॉक्स में अपना सवाल रख सकते हैं, आपको वहीं पर Overview. Button. Window. जवाब दे दिया जाएगा हमारे द्वारा। Showing up. Cleaner.